अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त हम टिकसाली चौक में मौजूद हैं टूवर्ड्स मीनार पाकिस्तान फ्लाईओवर। और शादरा को हमने जाना है। नियाजी इंटरचेंज शादरा मोनी रोड का बोर्ड आप देख सकते हैं और यहाँ पर ट्रैफिक ब्लॉक हुई हुई है। और उसके बाद एक चीज़ आप मुलाहिजा कीजिए कि एम्बुलेंस भी फंसी हुई है। ट्रैफिक का दबाव जो है वो बहुत नुकसानदेह है, चूँकि लाहौर में आलूदगी है। लाहौर का पहला नंबर है आलूदा शहरों में। और आज भी बरोज़ मंगल, आज आपको बताते चलें कि आज भी लाहौर का आलूदा तरीन शहरों में पहला नंबर है। और फोग है, स्मोग है और लोगों के लिए नुकसानदेह है। कहा जाता है कि फसलें जला रहे हैं, लेकिन जो ट्रैफिक के दबाव की वजह से आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रैफिक का दबाव होने की वजह से धुआं जो है वो शामिल हो रहा है और स्मोक का बाइस बन रहा है। क्योंकि पाकिस्तान में जो ऑयल है, जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं, वो इतनी स्टैंडर्ड की नहीं है, जिसकी वजह से फ़ज़ा जो आलूदा ना हो। लेकिन मेन जो है वो यही चीज़ बाइस बन रही है आलूदगी का। और ये इसकी नाअहली की वजह यह है कि ट्रैफिक पुलिस जो है वो फ़ाल किरदार अदा नहीं कर रही। अभी हमने भाटी चौक में दाता दरबार के पास देखा, वहाँ पर भी ट्रैफिक ब्लॉक थी और ट्रैफिक पुलिस के जो असिस्टेंट थे या वार्डन थे वो अपने मोटरसाइकिल पर बैठे हुए थे। और ये आप देख सकते हैं कि बोर्ड आवेज़ा हैं और यहाँ से ट्रैफिक रिंग रिंग कर गुजर रही है। ये तकरीबन 2 मिनट की वीडियो हो चुकी है और हमने आधा किलोमीटर भी सफ़र तय नहीं किया। आप इस अरसे में देख सकते हैं कि क्या हालात होंगे। फ़ज़ा में आलूदगी का बाइस धुआं बन रहा है ट्रैफिक का, जिसमें डीज़ल का भी है, गाड़ियों का भी है, कारों का भी है, मोटरों का भी है, जीप भी है, मोटरसाइकिल भी है, चिंची रक्शास भी हैं। और तरह तरह का धुआं जो है वो स्मोक का बाइस बनता है। और आजकल लोग, हर दूसरे शख्स के जो है वो गला ख़राब हुआ है और उसकी वजह से अस्पताल भरे हुए हैं। तो ये देखें आप, आगे हम चल के देखेंगे कुछ ना कुछ ट्रैफिक ब्लॉक होने की वजह सामने ज़रूर आएगी। लेकिन फिलफौर हमारे जो ट्रैफिक के आईजी हैं, एडिशनल आईजी, हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि कोई ऐसा निज़ाम वज़ा करें कि आपको पता हो कि यहाँ पर ट्रैफिक ब्लॉक है। लेफ़्ट साइड पर आप देख सकते हैं कि 2 लेन में चिंची रक्षा, और ये देखें ये लेफ़्ट साइड पर रिक्शास ठहरे हुए हैं और कोई मसला नहीं, सिर्फ चिंची रिक्शा जो है उसने ब्लॉकेज की हुई थी, बाकी आगे रास्ता साफ है। तो काइंडली ये देखना चाहिए हर, यानी कि सीटीओ के दफ्तर में कैमरास लगे हुए हों सेफ सिटी के, और वो उसके ज़रिए मॉनिटर कर सकें कि कौन सा इलाका लाहौर में कौन सी सड़क पर ट्रैफिक ब्लॉक है और क्यों ब्लॉक है। ये बहुत ज़रूरी है। और जितनी देर ट्रैफिक ब्लॉक रहेगी, फ़ज़ा में आलूदगी शामिल होती रहेगी और सांस लेने वालों को नुकसान पहुंचाएगी। ये देखें हैवी ट्रैफिक है और इसका धुआं जो है वो यकीनन बाइस नुकसान का बाइस बन रहा होगा। और जब फ्लाई ओवर पे एक ट्रक या छोटा मज़दा भी चढ़ता है ऊपर, तो यकीनन धुआं बहुत तेज़ी से निकलता है और ज़ोर लगता है। आप ये देख सकते हैं कि ये मीनार पाकिस्तान यादगार फ्लाई ओवर है। हम शादरा जा रहे हैं और आपको बताते चलें कि चूँकि तालीमी इदारे बंद हैं और उनके बंद होने की वजह से ट्रैफिक जो सुबह दबाव होता था, दोपहर को दबाव होता था, वो तो कम हो गया। लेकिन अभी भी चुबुर्जी से लेकर, मैं चुबुर्जी से आ रहा हूँ, वहाँ पर तो ऐसा लग रहा है जैसे दिन का वक्त है। होटल्स खुले हुए हैं, रेस्टोरेंट खुले हुए हैं और ट्रैफिक उसी तरह रवां दवां है। और जो होटल्स हैं उन्होंने अपने बाहर की तरफ जो खुलते हैं दरवाजे और खिड़कियां, उनके ऊपर पर्दे डालकर अभी भी खाने पीने का रश लगा हुआ है चुबुर्जी के अंदर। और हमारे देखना चाहिए इदारों को और
یہ دیکھیں ہر جگہ ٹریفک، بےہنگم ٹریفک کی وجہ سے حالات زیادہ خراب ہیں، پولوشن شامل ہو رہی ہے۔ 6 بجے راوی کے پل پر ٹریفک بلاک تھی، اور یہ بلاکیج جو ہے وہ کم از کم ریموو کرنی چاہیے، اور اس کا سدباب کرنا چاہیے کہ آخر نیا راوی کا پل بن چکا ہے، اور جو ٹورڈز لاہور کو آتے ہیں تو وہاں پر جو ناکہ لگا ہوا ہے اس کے باعث ٹریفک بلاک رہتی ہے۔ حالانکہ اس میں میٹرو کا پل بھی شامل کر دیا گیا ہے، لیکن اس کا کوئی وزٹ نہیں کرتا، اور وہ ابھی بھی اسی طرح حالات ہیں۔ تو کم از کم ٹریفک کے مسائل کو حل ہونا چاہیے۔ ہر جگہ پورے شہر میں جہاں بھی جاتے ہیں ٹریفک بلاک کی نظر آتی ہے۔ تو میری درخواست ہے سی ٹی او صاحبہ سے کہ یہ دیکھیں یہ جا رہے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ایک رکشے کے اندر تقریباً 6 سواریوں کی گنجائش ہوتی ہے، لیکن 6 کی بجائے اس میں 10 سوار ہیں، 3 کھڑے ہوئے ہیں، لٹکے ہوئے ہیں، 3 بیٹھے ہوئے ہیں، اور 3 آگے سوار ہیں، ایک ڈرائیور ہے، 2 علیحدہ سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ٹوٹل ملا کے 10 افراد اس رکشے میں سوار ہیں، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ بہرحال ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو شہر لاہور کے مسائل ہیں وہ حل ہوں۔ یہ بھی ایک اور رکشہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر بھی تقریباً 10 افراد سوار ہیں، اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور آگے یہ پولیس کا ناکہ لگا ہوا ہے، لیکن یہ تھانے کی پولیس ہے، تو ان کو روکنا چاہیے اور کوآرڈینیشن ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ۔ امید ہے آج آپ اس ولاگ کے ذریعے جو مسائل سنے ہیں اس کے لیے اعلیٰ حکام جو ہیں وہ ان کو حل کرنے کے لیے کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔